नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से अपने इस लाइव कविता पाठ में आपका स्वागत करता हूं। आप जानते हैं माँ और बेटे का रिश्ता दुनिया में सबसे पवित्र रिश्ता होता है, लेकिन बहुत से बेटे ऐसे हैं जो अपनी ज़मीन से, अपने गांव से शहर जाने के बाद अपनी धरती को भूल जाते हैं, अपनी जड़ों को भूल जाते हैं, अपनी माँ को भूल जाते हैं। ऐसी ही एक रचना मैंने एक पत्र के रूप में 1993 के आसपास लिखी थी, जो एक बेटा अपनी माँ को पत्र लिखता है और बाद में उसकी माँ उत्तर देती है। और ईश्वर कृपा से दिल्ली हिंदी अकादमी से मुझे नवोदित लेखक पुरस्कार इसमें प्राप्त हुआ था और बाद में हिंदी अकादमी की पत्रिका उगती किरणों में इसका प्रकाशन भी हुआ। आज वही रचना आपके सामने पढ़ने जा रहा हूँ। संभव है इसको सुनने के बाद आपको अपना बचपन, अपना गाँव, अपनी जड़ें याद आ जाए। मैं गाँव से तो नहीं रहा हूँ, लेकिन बहुत अच्छे से मैंने गाँव को देखा है, उनके दर्द को समझा है। तो मैं दो हिस्सों में इस रचना को पेश कर रहा हूँ। पहला, एक बेटा जो शहर गया है, अपनी माँ को, अनपढ़ माँ को पत्र लिख रहा है और बाद में उसकी माँ उसका उत्तर देती है। पहले बेटे की पाती माँ के नाम। कि क्षमा करना माँ, बहुत दिन हुए शहर आए, तुझे खत न लिख सका। कि क्षमा करना माँ, बहुत दिन हुए शहर आए, तुझे खत न लिख सका। माँ तू कैसी है, क्या अब भी गाँव में देवी जैसी है? तू देख लेना माँ, मेरा गाँव एक दिन शहर बनेगा। मेरा यकीन है तेरे बाद गांव में तेरा मंदिर बनेगा। मैं भी अब बाबू बन गया हूं माँ, कि मैं भी अब बाबू बन गया हूं माँ। अक्सर अपने गांव की बस पकड़ना चाहता हूं, पर इस शहर की पकड़ बड़ी जादुई है माँ। चुंबक की तरह पकड़ लेता है। तू अपने सीने में भींच लेती थी, ये अपनी खुरदुरी हथेलियों में जकड़ लेता है। मुझे याद है माँ, तूने मुझे लेकर पाले थे कुछ सपने। मुझे याद है माँ, तूने मुझे लेकर पाले थे कुछ सपने, मगर यहाँ पलती हैं विवशताएं और व्यस्तताएं। यहाँ की चमचमाती कारें गांव के सोंदे सोंदे सपनों को कुचलते हुए ऐसे निकल जाती हैं जैसे बचपन में बेचारे रमुआ को कुचल गया था हरिया काका का मरखना बैल। यहाँ की चमचमाती कारें गांव के सोंदे सोंदे सपनों को कुचलते हुए कुछ ऐसे निकल जाती हैं जैसे बचपन में बेचारे रमुआ को कुचल गया था हरिया काका का मरखना बैल। क्या उस कुचली हुई टांग को रमुआ आज भी ढोता है माँ? मुझे याद करके और कौन कौन रोता है माँ? माँ धनिया आप कैसी है? कि माँ धनिया आप कैसी है? कौन कौन सा साग ससुराल में रांधती होगी? हर रक्षाबंधन अनायास कप कपाने लगते हैं हाथ, पता नहीं राखी अब किसे बांधती होगी। और बता माँ, तेरी खांसी अब कैसी है? बता माँ, तेरी खांसी अब कैसी है? मैं जब भी शहर आऊंगा तेरे लिए अच्छी सी दवाई लाऊंगा। माँ, मेरे कुछ दोस्त लिखना चाहते हैं एक किताब। कि माँ, मेरे कुछ दोस्त लिखना चाहते हैं एक किताब, गांव पर, गांव के लोगों पर, उनके भोलेपन पर, शहर के सठियाए बुढ़ापे पर और गांव में बीते अल्हड़ बचपन पर। मैं भी उनके साथ गांव आऊंगा माँ, पर बुरा मत मानना, सबके सामने तुझे माँ नहीं कह पाऊंगा माँ। तुझे ना मिल सकूं तो घबराना मत, तुझे ना मिल सकूं तो घबराना मत। और हाँ, मुझे देखकर सबके सामने रोज आना मत। और हाँ, मुझे देखकर सबके सामने रोजाना मत। उन लोगों से भले ही नहीं कहूंगा, पर मैं तो तेरा बेटा ही रहूंगा। इस खत को किसी से पढ़वा लेना माँ, और लौटती डाक से मेरे घर के पते पर उत्तर देना। बहू बच्चे ठीक हैं और कहने को नहीं कुछ विशेष, पाए लागू माँ, तेरा बेटा गणेश। माँ का ये उत्तर अब अपने बेटे को जाता है। बेटे का पत्र पाने के बाद वो अनपढ़ माँ किसी से अपने बेटे को जो उत्तर लिखवाती है, वो उत्तर मैं अब आपके सामने रख रहा हूँ माँ की पाती के रूप में। और एक माँ के दिल का दर्द मैंने इस रचना में कहने की कोशिश की है। माँ लिखती है, बेटा गणेश, तेरा खत मिला, तेरी ममता भरी मजबूरियाँ मिली। बेटा गणेश, तेरा खत मिला, तेरी ममता भरी मजबूरियाँ मिली। गांव और शहर के बीच बढ़ती हुई दूरियां मिली। तू मेरी चिंता मत कर बेटा, तू मेरी चिंता मत कर बेटा। आराम से शहर में रहे, अच्छा ओढ़ पहन कमा खा। इन बूढ़ी सासों का क्या है, राम जाने कब आ जाए बुलावा। जब याद बहुत सताती है तो आंसुओं के मोती आंखों में भर लेती हूँ। जब याद बहुत सताती है तो आंसुओं के मोती आंखों में भर लेती हूँ।
और थरथराते सीने पर चकिया का भारी पत्थर धर लेती हूँ। एक बात कहूँ बेटा, इसे सठियाई सीख समझ मत भुलाना। एक बात कहूँ बेटा, इसे सठियाई सीख समझ मत भुलाना। और तू अपने बच्चों को कभी बड़ा शहर मत दिखाना, नहीं तो तेरा शहर भी उन्हें गांव सा छोटा सा लगेगा। नहीं तो तेरा शहर भी उन्हें गांव सा छोटा लगेगा। फिर तू कब तक और कहां तक उनके पीछे भागेगा? तू तो पढ़ा लिखा है बिटवा, तू तो पढ़ा लिखा है बिटवा। मुझ अनपढ़ की तरह पगलाए सपने मत पालना। बच्चों को शहर में शहर की तरह ही पालना, कि बच्चों को शहर में शहर की तरह ही पालना। क्योंकि गांव से पलकर जो शहर तक जाते हैं, जिन गलियों में वे खेले थे, जिस मिट्टी में वो लोटे थे, वही सब उन्हें पिछड़े और बदबूदार नजर आते हैं। अब तो तू नदियां देखता होगा, यहां तेरी याद में बिलखते हैं बंबा और नहर। तेरे बाबू को काल खा गया और तेरी माँ को तेरा शहर। कि तेरे बाबू को काल खा गया और तेरी माँ को तेरा शहर। बुखार से तो अब लड़ा नहीं जाता, पर गाहे भगाए हर किसी से बिन बात लड़ जाती हूँ। कि बुखार से तो लड़ा नहीं जाता, पर गाहे भगाए हर किसी से बिन बात लड़ जाती हूँ। और आंखें भी ऐसी धुंधला गई हैं कि मक्की की रोटी समझ अक्सर चूल्हे की आग पकड़ जाती हूँ। अनपढ़ गवार निरक्षर हूँ, मेरी कोई बात बेटा दिल से ना लगाना। कि अनपढ़ गवार निरक्षर हूँ, मेरी कोई बात बेटा दिल से ना लगाना। चाहे किसी बहाने ही सही, तू एक दिन को गांव जरूर आ जाना। तू घबरा मत, कसम खाती हूँ मुरली वाले की। तू घबरा मत, कसम खाती हूँ मुरली वाले की। और तू जानता है मैं निभाऊंगी, और मैं तेरी माँ हूँ, अपने जीते जी किसी को ना बताऊंगी। मेहरी मालन नौकरानी या दूर की रिश्तेदार, मेहरी मालन या नौकरानी या दूर की रिश्तेदार, तू चाहे जो चाहे कह लेना। पर बेटा तेरी पसंद के देसी घी के लड्डू बनाकर रखे हैं। शहर जाने से पहले सबकी नज़र बचाकर चुपचाप उन्हें रख लेना।